चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से अपने खर्राटों को सही कर सकते हैं। दोस्तों, सोते समय खर्राटे लेने की समस्या इतनी सामान्य हो गई है कि आजकल इसे लोग बीमारी नहीं समझते हैं। वो तो यही समझते हैं कि खर्राटे क्या हर किसी को आते हैं, खर्राटे इससे क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों, शायद आपको पता ना हो कि सोते वक्त अगर खर्राटे ज़्यादा आ रहे हैं, बहुत बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, खर्राटे बहुत तेज़ तेज़ आ रहे हैं, तो ये खतरनाक चीज़ हो सकती है आपकी सेहत के लिए। तो दोस्तों, मैं सबसे पहले यही बोलना चाहूँगी कि अगर आपको खर्राटे बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, बहुत तेज़ तेज़ आ रहे हैं, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए, आप तुरंत मिलिए जाके। क्योंकि ज़्यादा खर्राटे आने का मतलब है कि कहीं आपको हार्ट की समस्या तो नहीं हो रही है। अगर खर्राटे कम आ रहे हैं दोस्तों, अगर हल्के खर्राटे अगर आपको आ रहे हैं, तो आप ये घरेलू नुस्खा जो मैं आपको बताऊंगी, ये घरेलू नुस्खा आप यूज कीजिए। इन घरेलू नुस्खों से आपके सारे खर्राटे, जो खर्राटे आपको आते हैं, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। आपके खर्राटे जड़ से चले जाएंगे। तो इन नुस्खों को यूज कीजिएगा और आप अपने खर्राटे को दूर कीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें लेना है यहाँ पे पानी, और ये मैंने गर्म पानी लिया है। आपको गर्म पानी ही लेना है। तो इस तरीके से आप गर्म पानी ले लें। और अब दूसरा इंग्रेडिएंट्स है शहद। ये शहद गले की सूजन को कम करता है और गले की परत को रखता है तरोताज़ा, यानी कि चिकना रखता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। तो हम अब इसमें से शहद डाल देंगे 1 चम्मच यहाँ पे। ये देखिए, यानी कि 1 गिलास गर्म पानी हो गया है और इसमें 1 चम्मच शहद डाल दीजिए। आप इसे मिक्स कर दीजिए। अब शहद डालने के बाद हमें तीसरा इंग्रेडिएंट चाहिए, हल्दी पाउडर। तो ये देखिए दोस्तों, ये हल्दी पाउडर ले लें आप। ये भी आपके घर में ही, यानी कि जो रेमेडी मैं आपको बता रही हूँ सारे आपको घर ही में मिल जाएंगे, तो आप इसे यूज करिएगा। तो इसमें से हम हल्दी पाउडर 1 चम्मच ले लेंगे। हल्दी में दोस्तों एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। इसके इस्तेमाल से आपके नाक के छिद्र द्वार साफ हो जाते हैं और जिससे सांस लेने में आसान हो जाता है। तो चलिए, अब हल्दी पाउडर डाल करके और इसे अच्छे से मिक्स करें। इसको आपको अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इस रेमेडी का फ़ायदा मिले, तो उनके भी खर्राटे दूर हो जाएंगे इस होम रेमेडी से, इस नुस्खे से। तो इस तरीके से आप मिक्स कर लें और आप इसको रोज़ रात को सोने से पहले, सोने के आधा घंटा पहले आप इस पानी को बना करके पी लें। गर्म पानी को बना करके इस तरीके से आप हल्दी वाला पानी बना के पी लें। तो दोस्तों, आप करीबन 15-20 दिन तक इसका इस्तेमाल करेंगे, इस पानी का, तो आप खुद देखेंगे कि आपके खर्राटे धीरे धीरे से चले जाएंगे, धीरे धीरे से गायब होने लगेंगे खर्राटे। आपको सोते समय बिल्कुल खर्राटे नहीं आएंगे और आपको पूरा आराम हो जाएगा। इससे दोस्तों, आप जब ये पानी पिएंगे तो इससे और भी बेनिफिट मिलेंगे आपकी बॉडी में। मैं ज़्यादा बताऊँगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अब दूसरा नुस्खा दोस्तों मैं बताती हूँ। अगर किसी को जैसे हल्दी वाला पानी नहीं पी पाता है, कोई किसी पसंद नहीं होता है, तो उसके लिए भी नुस्खा है। तो उसको आप ये दूसरा वाला नुस्खा यूज कर लें। 1 गिलास गर्म पानी ले लें और उसमें 1 चम्मच शहद मिला दें, इस तरीके से। यानी जैसे किसी बच्चे को खर्राटे आते, खर्राटे तो आजकल बच्चों को भी आते हैं, तो उनको दे दें। वो हल्दी वाला दूध नहीं पी पाते हैं, बच्चे पसंद नहीं करते हैं, मान लो आपको प्रॉब्लम होगी पिलाने में और बच्चे भी नहीं पी पाएंगे, तो उनको आप ये शहद वाला पानी दे दें, इसमें शहद मिला के और आप पानी पिला दें। इसको बड़े लोग भी ले सकते हैं, ऐसा नहीं है बच्चे पी लें, बड़े नहीं पी सकते, बड़े भी पी सकते हैं, बच्चे भी पी सकते हैं। तो इस तरीके से आप दूसरा नुस्खा यूज करें। इससे भी आप रात को सोते समय, आज आप जब सोने जाएं तो आधा घंटा पहले इसको पी लें और सो जाएं। इससे आपके गले की जो परत है ना, वो तरोताज़ा रहेगी और इससे गला आपका चिकना रहेगा, तो उससे सूखापन नहीं आ पाएगा, तो इसकी वजह से आपको खर्राटे भी नहीं आएंगे। तो दोस्तों, इस तरीके से आप इस नुस्खे को यूज करें तो आपके धीरे धीरे खर्राटे चले जाएंगे। करीब आप 15-20 दिन इसको भी उसी तरीके से लेना है, उसी तरीके से आप यूज करें। तो दोस्तों, अब तीसरा नुस्खा ये है कि आप अगर शहद वाला पानी भी ना पी पाएँ
तो आप ये सादा गर्म पानी रोज़ नियम से पी लें, क्योंकि आजकल की भागदौड़ की ज़िंदगी में किसी के पास कोई टाइम नहीं है और सबको आलस लगता है कि कौन बनाए हल्दी वाला पानी। तो आप ये गर्म पानी पी लें। तो दोस्तों इसको आप सोने से पहले अगर आप आधा घंटा पहले इस पानी को पी लेंगे, गर्म पानी को, तो आपकी गले की जो मांसपेशियां हैं वो उनकी जो स्वेलिंग आ जाती है, क्योंकि स्वेलिंग आ जाती है तो इस चक्कर में खर्राटे आते हैं, तो स्वेलिंग आपकी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। इस गर्म पानी से आपके गले की सिकाई हो जाएगी और जो आपकी श्वास नली है उसमें जो स्वेलिंग वगैरह होगी वो बिल्कुल अच्छी से शांत हो जाएगी, स्वेलिंग ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों आप करीबन इसको 15-20 दिन तक यूज करें। अगर आप रोज़ पी लें तो और भी अच्छा। गर्म पानी कौन सा नुकसान करता है? आप एक गिलास पानी पी लें तो इससे डबल फायदा है। आपका पाचन क्रिया भी, आप जैसे खाना खाएंगे, हर बंदा खाना खा के ही सोता है, खाना खाएंगे तो उससे आपका खाना भी पचेगा और गला भी सही होगा। तो इस तरीके से आपके सारे खर्राटे ख़त्म हो जाएंगे। तो दोस्तों आप इन नुस्खों को यूज कीजिएगा, यानी इन घरेलू उपायों को यूज कीजिए और आपको इससे बिल्कुल आराम मिलेगा। आपके खर्राटे बिल्कुल गायब हो जाएंगे। आपके खर्राटों से कोई परेशान हो रहा होगा वो भी नहीं हो पाएगा, वो भी सब मगन हो जाएंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।